हेलो गुड मॉर्निंग गाइस वेलकम बैक टू अनदर वीडियो अरे ये वीडियो खास होने वाला है शायद लंबा भी होगा मगर ये वीडियो में आपको और महाराष्ट्र की जनता को जो भी दत्त भक्त है उनके लिए खास रहने वाला है तो स्टेज टून मैं आपको बताता हूँ मैं आया हूँ कुरोपुर तो कुरोपुर की पूरी जानकारी इस वीडियो के देने के तो अपनी बगैरा देखो ऐसी लग रही है ना मैट फिनिश में है ऐसी लग रही है जबरदस्त वाह कल हम रात को यहाँ पे आए थे ये श्रीपात छाया आश्रम है इस गांव का नाम है पंचदेव पहाड़ ठीक है और ये रायचूर मटकल रायचूर से हम लोग मटकल की तरफ आते हैं तो मटकल गांव है मटकल से 17 किलोमीटर अंदर आना पड़ता है आपको अगर आप ट्रेन से आ रहे हो तो आपको रायचूर उतरना पड़ेगा रायचूर से मटकल आना पड़ेगा और मटकल से आपको कोई ऑटो या टमटम बोलते हैं तो वो मिल जाएगा अगर आप खुद की बाय आ रहे तो कोई दिक्कत ही नहीं तो यहाँ से अभी डेढ़ किलोमीटर जो रिवर है वो तो रिवर क्रॉस करने आप, करके अपने को जाना है तो रिवर के अंदर जो भी आइलैंड है बोलो तो कृष्णा नदी का रिवर है बहुत बड़ा है उसका क्या बोलते हैं पात्र तो उसमें वो आइलैंड जैसा है तो वहां से अपने को बाय क्या बोलते होडी बोलते हैं उसको आपने वो देखा होगा मैं आपको दिखाता हूँ चलो तो वहाँ पे अपना गाड़ी पार्क करेंगे उधर भी एक विठल बाबा आश्रम है तो वहाँ पे पार्किंग करेंगे यहाँ पे दो ही आश्रम है एक छाया आश्रम और तो विठ्ठल बाबा आश्रम छाया थोड़ा अच्छा है क्लीन तो है पार्किंग से खाना अच्छा मिलता है ठीक है तो वहाँ पे गाड़ी पार्किंग करेंगे वहाँ से बाय बोट में हम लोग उधर जाएंगे क्या अभी बज गए सात साढ़े सात बजे अपना अभिषेक है महाराज को तो वो महाराज के अभिषेक का टाइम हो गया तो अपने को जल्दी निकलना पड़ेगा तो अगर आपको मंदिर में अभिषेक करना है ना तो कुछ चीजें आपको यहाँ पे लेके आने पड़ेंगे बोले तो भगवान का ऊपर न रहता है वो और हनी अष्टगंध उसके साथ में आपको प्रसाद के लिए जो वहाँ पे लगता है मिक्स ड्राई फ्रूट कुछ फल लेने लेके आने होंगे बोले तो बनाना है तो भी सीजनल सीजनल भी चलेगा तो वो लेके आप इधर पहुंचिए यहाँ पे दही दूध का शिकरम रहता है वो महाराज जी दे देंगे ठीक है अगर आप ये पूरा लेके आते हो तो आपका पूरा अभिषेक होता है यहाँ पे अभी अभिषेक का तो वीडियो में आपको दिखा नहीं सकता कि मंदिर में कोई मोबाइल अलाउड है इवन मंदिर में जो गाबा है उसमें लाइट भी नहीं है जो दिया रहता है बस उसी के हिसाब से जैसे अपना बालाजी में तिरुपति बालाजी में होता है बस लाइट वगैरह कुछ अलाउड नहीं है बाकी चीजें मैं आपको और बताता हूँ क्या है यहाँ पे क्या नहीं है ठीक है हम लोग ऐसे बोट पकड़ रहे इधर सामने मंदिर है तो दिखेगा पूरा रिमोट एरिया जैसा है ज्यादा कुछ फैसिलिटी कुछ नहीं है अपने को ऐसे बोट पे ही जाने का है तो हमारा अभिषेक हो चुका है मैंने पूरे कपड़े चेंज किए थे दो और एक ऊपर न लिया था एक्चुअली अंदर कोई मोबाइल फ़ोन वीडियोग्राफ कुछ भी अलाउड नहीं है और उस तो चीज़ को मैं डिस्टर्ब नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि तो ये जगह बहुत रिमोट प्लेस है कुछ भी उधर फैसिलिटी नहीं खाली खेत पे एक छोटा सा कस्बा है बस वही बना रहे तो अच्छा है तो अभी हम लोग जा रहे हैं सामने जो मंदिर दिख रहा है आपको यह वासुदेवानंद सरस्वती उर्फ टेम्बे स्वामी महाराज यहाँ पे दिगंबरा, दिगंबरा, श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा, ये एट वर्ष का मंत्र जो लिखा था तो तो वासुदेवानंद सरस्वती उन्होंने ही यहाँ पे लिखा था तो यही वो जगह है देखिए जस्ट रिवर है रिवर के बाजू में अंदर चलो अंदर आपको दिखाते ये गुफा देखो कैसी है आप लोग को चल के तो नहीं जा सकते रेंगते हुए जाना पड़ेगा तो अपने को ऐसे रेंग के जाना पड़ेगा ये देखो स्वामी का है। पुदा है। पुदा सो पुतला है चलो आगे नीचे नीचे ये देखो इस तरह से एक गेम है देखो। दे देंगे दे तो रिवर है और तो यहाँ पे क्या लिखा है ये जरूर फॉलो करना यहाँ पे बहुत सारे कुरकुटाइल है हमने दो चार बार देखा है उनको आपको दिख रहा है क्या वो मंदिर तो वहां से हम लोग ऐसे बोट में आए हैं लंबा है और यहाँ पे इस साइड में अपना भी गाड़ी लगाया मस्त सफर था ये तो ये नदी है और इसके बाजू में है विठल बाबा आश्रम ये नजदीक है पूरे हम लोग जो ठहरे है वो थोड़ा आगे एक, एक किलोमीटर रहेगा आश्रम अगर नदी पे जाना है मंदिर जाना है तो आपको गाड़ी यही पार्क करना पड़ेगा तो हम लोग ऐसे में रुके थे एक एक बार यहाँ पे मंदिर है ऐसा रूम बने हुए हैं सब जगह अरे यहाँ पे जाप चल रहा है अखंड जाप चलता है ये तो अभी हम लोग पहुँचे हैं यादगीर यादगीर में हमने एक गूगल पे होटल देखा था तो वहीं पे आए ये होटल श्री सुग्रेश्वर ओरिजनल प्योर वेज तो ये देखो डिश आ गया हमारा बाजरे की रोटी ये छोले टमाटर सब्जी दाल अचार सलाद, दो चटनी दही और एक हमने लिया है गुलपोली पोली हम लोग अभी गुलबर्गा पहुंच गए यहाँ से ऑलमोस्ट थर्टी सिक्स किलोमीटर गंगापुर है तो एक फोर्टी टाइम लगेगा यहाँ से फाइनली हम लोग गंगापुर पहुंच गए बराबर साढ़े तीन बज गए उतना तो टाइम एक्सपेक्टेड था टाइम पे पहुंच गए जस्ट टी ब्रेक के लिए रुके थे बहुत टाइम से टी का क्रेवरिंग रहा था अभी टी पीते हैं तो लेकर चाय पीते है मस्त कड़क है तो मैंने टी शर्ट चेंज कर लिया मेरा जो टी शर्ट चाय गिर गया था तो व्हाइट से ब्लैक हो गया तो यहाँ से एक्चुअली थोड़ा प्लान में चेंज है शेगा जाने वाले थे मगर तो अभी डायरेक्ट पूना जाएंगे तो थोड़ा सा इमरजेंसी आया था तो उसके घर जाना पड़ेगा एक्चुअली प्लान ये था कि आज के दिन मैं इधर ही रहूं और कल निकलने का प्लान था हम लोग अभी डायरेक्ट मतलब कि हम लोग पहुंच रहे हैं ऊरुड़ी कांचन अभी आउनिया धीरे तो सो गए देखते हैं कहां पे अभी खाना खाने का प्लान करेंगे क्योंकि अपने को और एक घंटा लगने वाला है 37 किलोमीटर है तो उनका नींद खराब नहीं करना चाहता हूं नहीं तो हम लोग कुछ जुगाड़ कर लेंगे वैसे तो कुछ खास बुक नहीं है हमको दोपहर दोपहर का उनका खाना बहुत बस येवी हो गया था तो लाइट में ही फाइट करेंगे